हेलो फ्रेंड्स, मैं अनीता किचन रूम में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज बना रहे हैं रामबाण आयुर्वेदिक काढ़ा। घर के 13 सामान से आपके किचन में ही मिल जाएगा। आयुर्वेदिक काढ़ा बना रहे हैं। किसी भी प्रकार की बुखार, सर्दी, जुकाम, नाक से पानी बहता है, अगर सर्दी हो गई है आपको, या गले में खराश, तुरंत आपको आराम देगा ये काढ़ा। आपकी इम्यूनिटी पावर को बहुत ज़्यादा बढ़ाएगा। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। आइए फ्रेंड्स, सामान देखते हैं। तुलसी बीज सहित लिया है। अगर तुलसी की चाय बना के आप रोज़ पिएंगे 1 से 2 पत्ते चाय में डाल के, तो आपको सर्दी, खांसी, बुखार की शिकायत जल्दी नहीं होगी। 1 चुटकी हींग। अगर आपको सर्दी खांसी है तो 2 चम्मच दूध में 1 चुटकी हींग डाल के आप पीजिए। आपकी सर्दी खांसी बहुत जल्दी आराम मिलेगी। 1 चम्मच सौंफ और लौंग को मुंह में रख लें और इनका रस चूसें, तो इससे आपकी जो नाक बहती है, पानी बहता है, वो बहुत जल्दी बंद हो जाएगा। आधा चम्मच हल्दी एक आयुर्वेदिक औषधि है। हल्दी हमारे इम्यूनिटी को बढ़ाती है, जिसकी वजह से सभी तरह के संक्रमण बीमारियों से बचाव होता है। हल्दी का सेवन बहुत उपयोगी माना जाता है। अगर आप आधा चम्मच हल्दी दूध में, कुनकुने दूध में डाल के पिएंगे, तो आपके हड्डियों का दर्द बहुत जल्दी कम हो जाएगा। गले की खराश को दूर करने में बहुत उपयोगी है। सर्दी, जुकाम, कफ को ढीला करने में लौंग बहुत उपयोगी होता है। अदरक को कद्दूकस के इनका रस निकाल के थोड़ा सा कुनकुने दूध में पीने से सर्दी खांसी में बहुत जल्दी आराम मिलता है। और अगर आपको हड्डियों में बुखार है तो 1 टुकड़ा अदरक आप मुंह में दबा लीजिए और उनका रस चूसते रहिए। इससे बुखार में बहुत जल्दी आराम मिलता है। मीठी नीम, या इन्हें कड़ी पत्ता भी बोलते हैं। मीठी नीम, सौंफ और मिश्री को चबाने से, इनका रस चूसने से अगर आपके गले में जलन है तो बहुत जल्दी उससे आराम मिलता है। हर्री, आप खाना खाने के बाद 1 हर्री रोज़ खाएं, तो आपको जो गैस बनती है वो गैस नहीं बनेगी, और अगर आपको बुखार आता है या सर्दी खांसी रहती है, बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। इनका हम नियमित उपयोग करते हैं अपने घर में। अगर आप 1 हर्री खाना खाने के बाद इसे लेंगे, मुंह में डालने के बाद इनका रस चूसते रहें, तो आपको बुखार जैसी समस्या बिल्कुल भी नहीं आएगी। 2 इलायची को आप मुंह में रख के इनका रस चूसते रहिए। आपकी जो खांसी, कफ जमा हुआ है वो बहुत जल्द ढीला हो जाएगा। खांसी में बहुत आराम देती है। काली मिर्च एक बहुत ही उपयोगी औषधि है। इसका पाउडर बना के अगर 1 चम्मच दूध में इसे आप रोज़ पिएंगे तो आपको सर्दी, खांसी, बुखार बिल्कुल भी नहीं होगा। आप इसे नियम से रोज़ अगर अपने उपयोग में लेंगे तो आपको सर्दी, खांसी, बुखार बिल्कुल भी नहीं आएगा। आधा चम्मच अजवाइन हमारे पाचन क्रिया के लिए बहुत उपयोगी औषधि है। 1 टुकड़ा गुड़ हमारे स्वस्थ शरीर में एक साथ संतुलन बनाए रखने का काम करता है। थोड़ी सी मिश्री न केवल आपको सर्दी जुकाम से राहत दिलाती है, हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को भी मजबूती देती है। आधा चम्मच नमक, ये सादा नमक है। अगर आपको बहुत ज़्यादा सर्दी है और आप जब चाय पीते हैं तो 1 चुटकी नमक प्लेट में डाल के और थोड़ा थोड़ा चाय पिए, तो बहुत जल्दी सर्दी और जो हमारा कफ है वो बिल्कुल ढीला हो जाता है और हमें सर्दी जुकाम से बहुत जल्द राहत मिलती है। 2 गिलास पानी लेंगे। गैस को चालू करके पानी को गर्म होने देते हैं। 2 लौंग, 6 से 7 दाने काली मिर्च के, 1 हर्री, 2 इलायची,
इन्हें अपन दुरदुरा कूट लेते हैं कुटनी में। अदरक को कद्दूकस कर लेंगे। अदरक की जगह आप आधा चम्मच सोंठ पाउडर भी ले सकते हैं। पानी में उबाल आ गया है। तुलसी, अदरक, मीठी नीम या कड़ी पत्ता इन्हें डाल देते हैं। मिश्री, अजवाइन, सौंफ इन्हें भी डाल देते हैं। आधा आधा चम्मच लिया है, आधा चम्मच मिश्री। हींग डाल देते हैं 1 चुटकी। हल्दी आधा छोटा चम्मच। जो मसाला कूटा था उसे डाल देते हैं। गुड़ को डाल देते हैं। नमक डाल देते हैं छोटी आधी चम्मच से कम। इन्हें हमें तब तक पकाना है ये आधा गिलास से कम ही रहे। काढ़े को हमें 8 से 9 मिनट तक लो फ्लेम से ऊपर पकाना है। काढ़ा उबल चुका है। गैस को बंद कर देते हैं और इन्हें छान लेते हैं कप में। छान लिया है। इस मसाले को आप फेंक के नहीं, दोबारा भी आप इसमें 1 गिलास पानी में बना सकते हैं। फ्रेंड्स, अब इसे पीना कैसे है वो हम आपको बताते हैं। इसे आप गरम ही पिए। छानने के बाद 1 से 2 मिनट भाप निकल जाने दें। अगर गरम गरम बिल्कुल पी सकते हैं तो ज़रूर पिए। कम से कम चाय का आधा कप काढ़ा ज़रूर पिए। आपको ये बहुत फ़ायदा होगा। इसे पीने के बाद आप पानी बिल्कुल ना पीजिए और आपको जिस समय आपकी इच्छा हो आप इसे तब पीजिए। बस पीने के बाद पानी मत पीजिएगा। अगर आप छोटे बच्चों को पिला रहे हैं तो उन्हें 1 से 2 चम्मच ही दें और उन्हें भी काढ़ा देने के बाद पानी ना पिलाएं। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके बताइएगा। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। नमस्ते, थैंक यू।